हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापोजी टेक्नो। तो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme P2 Pro फ़ोन के बारे में। और देन दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करेंगे स्क्रीन टैप साउंड के बारे में। देन स्क्रीन टैप साउंड जो रहता है, हम अपने स्क्रीन को टैप करते हैं, देन उसका साउंड आता है, तो उस साउंड को हम बंद कैसे करेंगे। जैसे कि हमारे स्क्रीन को हम टैप कर रहे हैं तो हमें ये साउंड आ रहा है, तो इस साउंड को हम बंद कैसे करेंगे, तो आज की वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को बने रहिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन करेंगे, देन यहाँ पे हमें एक साउंड एक वाइब्रेशन वाला ऑप्शन शो होता है, इसको टैप करेंगे। देन थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ मोर साउंड वाला ऑप्शन शो होता है, इसको टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद हमें यहाँ पे सबसे लास्ट ऑप्शन होता है टच साउंड, देख पा रहे हैं टच साउंड। तो इस बटन जो होती है ऑन है, इसे ऑफ कर देना है। देन ऑफ करने के बाद आपके फ़ोन में जो प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो जाएगी। देख पा रहे हैं हमारा टच साउंड बंद हो चुका है। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में टच साउंड प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बेटर लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता।